ये देखो बच्चों, ये देखो कितना बड़ा जेसीबी है। ये देखो जेसीबी हमारा ट्रैक्टर में मिट्टी भर रहा है। ये देखो। ओ नो, ये क्या हो गया? ये देखो, ये देखो, ये तोते तो जेसीबी को मिट्टी भरने नहीं दे रहे हैं। ये देखो कितने बुरे तोते हैं। ये देखो ये सब क्या कर रहे हैं ये दोनों। ये देखो जेसीबी को मिट्टी नहीं भरने दे रहे हैं। चलो बच्चों, हम इनको भगाते हैं। चलो तो तुम लोग यहाँ पे नहीं रहना चाहिए। तुम लोग उड़ जाओ, जाओ उड़ के चले जाओ, जाओ उड़ के चले जाओ, जाओ चले जाओ, तुम यहाँ पे चले जाओ। तुम भी उड़ जाओ। ओ नो, एक तो गिर गया। चलो अभी इसको हम उड़ा देते हैं। चलो तुम उड़ जाओ, जाओ चले जाओ उड़ते हुए। चलो जेसीबी तुम मिट्टी भरो। चलो ये देखो कैसे जेसीबी मिट्टी भर रहा है। ये देखो, ये देखो कैसे जेसीबी मिट्टी भर रहा है। ये देखो, वाह वेरी नाइस। जेसीबी तुम मिट्टी भरो, हम आगे जा रहे हैं। चलो आगे चलते हैं। ओह नो, ये देखो बच्चों, ये क्या हो गया? ये देखो इतने बड़े बड़े खरगोश। ओ, ये कुत्ते की हालत देखो, इसने क्या कर दी है डॉग की। ये देखो कितने बुरे खरगोश हैं। ये देखो ये दोनों क्या कर रहे हैं, कितने बुरे बुरे खरगोश हैं। चलो हम इनको भगाते हैं। ये सब क्या कर रहे हैं, कुत्ते को बैठने नहीं दे रहे हैं। चलो इनको हम भगाते हैं। तुम भाग जाओ, चलो तुम चले जाओ, तुम भी चले जाओ, जाओ जल्दी जल्दी तुम भी चले जाओ, जाओ तुम भी चले जाओ, भाग जाओ। यहाँ पे रहना नहीं रहना चाहिए। तुम लोग जंगल में चले जाओ। चलो हम कुत्ते को मुंडी सही करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखो बच्चों, वाह ये देखो कितना प्यारा डॉग लग रहा है। ये देखो कितना प्यारा डॉग लग रहा है। वाह वेरी नाइस। ये देखो कितना प्यारा डॉग है। ये देखो, वाह। चलो डॉग तुम भी चले जाओ, जाओ तुम खेलो, जाओ आगे चले जाओ, तुम भी खेलो, जाओ। चलो हम आगे चलते हैं। वाह ये देखो बच्चों कितना बड़ा बैलगाड़ी है। ये देखो बैलगाड़ी कहाँ जा रहा है। ये देखो, ओ नो, ये देखो दो कितने बड़े बड़े पेड़ हैं। ये देखो बच्चों, वाह कितने सुंदर सुंदर पेड़ हैं। ये देखो इस पे दो दो चिड़िया भी बैठी हैं, आपस में बातें कर रही हैं। और इस रास्ते से हमारा बैलगाड़ी भी जा रहा है। ये देखो कैसे बैलगाड़ी जा रहा है। ये देखो, वाह। चलो तुम चले जाओ, आराम से जाओ, आराम से जाओ। वाह वेरी नाइस। चलो हम आगे चलते हैं। वाह ये क्या है, इतने सारे जंगली जानवर। वाह ये देखो कितने सारे जंगली जानवर हैं। वाह ये क्या है इस पिंजरे में। वाह ये देखो कितना बड़ा जानवर, जंगली जानवर। ये देखो कितना बड़ा शेर। ये देखो गाइस, ये देखो बच्चों गिर गया। ओ चलो हम इसको सही कर देते हैं। वाह कितना बड़ा जंगली जानवर है, इतने इतने सारे जंगली जानवर। चलो बच्चों हम इन सबको ट्रक में छोड़ कर आते हैं। ये देखो हमारा ट्रक भी जा रहा है यहाँ पे। रुक जाओ ट्रक वाले भैया, हम अपने जंगली जानवर को यहीं पे रख देते हैं, उसके बाद तुम ले जाओ जंगल में छोड़ कर आओ। एक रह गया, चलो इसको भी हम लोड कर देते हैं और हमारे ट्रक वाले भैया लेकर जाएंगे, जंगल में छोड़ कर आएंगे। चलो ये देखो, चलो तुम जंगल में जाओ, तुम सब जंगल में जाओ। चलो बहुत ही बढ़िया। वाह ये क्या है, ये देखो बेबी यहाँ पे क्या कर रहा है। ओ नो, ये तो खाना बना रहा था लगता है, इसमें गिर गया। ओ इसका मुंडी भी जल जाएगा अभी। बेबी तुम सही हो जाओ इसको, चलो हम सही कर देते हैं, वरना बेबी भी हमारा जल जाएगा इसमें खाना बनाते बनाते। ओ ये देखो इसके मुंडी पे क्या काला काला लग गया। चलो ये देखो बच्चों, ये देखो बेबी हमारा खाना बना रहा था। ओ नो, इसका टोपी भी गिर गया है।
चलो इसका हम टोपी लगा देते हैं। चलो, वाह कितना मस्त लग रहा है बेबी, वाह वेरी नाइस। ये देखो बच्चों कितना सुंदर बेबी लग रहा है। चलो बेबी तुम गेम भी खेलो, चलो खाना भी बनाओ और मार्केट से भी सामान लेकर आओ। ये झोला तुम्हारे पास है और यहाँ पे पानी भी पियो। चलो हम तुम्हें पानी भी पिला देते हैं। चलो बेबी पानी पी लो, चलो पानी पी लो। चलो बच्चों अब हम चलते हैं। चलो बच्चों हम चलते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।